अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। डॉक्टर ज़ुबैर हेयर। अच्छा, सर्दियों में जहाँ बहुत सारे इश्यूज़ जो देखने को मिलते हैं, वहाँ एक बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है जो इशू, वो होता है साँस का उखड़ना। साँस लेने में दिक्कत होना, खाँसी का बहुत ज़्यादा आना, आपके चेस्ट का इन्फेक्शन हो जाना, ये तमाम इश्यूज़ जो हैं ये सर्दी के साथ बहुत होते हैं। अभी क्या टाइम हुआ है? अभी रात के 10 बजे हैं और इस टाइम पे अभी कुछ टाइम पहले एक पेशेंट की मुझे कॉल आई जिनको अस्थमा का, उनको अस्थमा नहीं था, लेकिन उनको अटैक इस तरह से होता है, रात 9-10 बजे से उनका सांस उखड़ना शुरू हो जाता है और सुबह सुबह बहुत सांस उखड़ रहा होता है। तो मैंने सोचा आपके साथ 2-3 मेडिसिन वो शेयर कर दी जाएं जो कि सर्दी के मौसम में आपके लिए फ़ायदा मंद होगी। सबसे पहली जो मेडिसिन है, जो सर्दी के मौसम में सांस उखड़ने से, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो और आप सही से साँस ना ले पा रहे हों, रात के टाइम 12-1 बजे जो है वो इसमें बहुत ज़्यादा मुश्किल होती हो, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं आर्सेनिकम एल्बम। आर्सेनिकम एल्बम साँस के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है और सर्दी के मौसम में अगर अस्थमा जैसे अटैक आते हैं, आपको एलर्जी हो जाती है, तो इससे साँस में लेने में दिक्कत आती है, तो आप आर्सेनिकम एल्बम 30 की पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ अगर आपको अपनी छाती में बलगम जमी हुई फ़ील होती है, खाँसी करते हैं तो बलगम फ़ील हो रही होती है, जैसे रेशा है वैसे खाँसी के साथ की आवाज़ आ रही होती है और आपको ऐसे साँस के साथ सीटी फ़ील हो रही होती है, तो आप एंटीमोनियम टार्ट चूज़ कर सकते हैं 30 की पोटेंसी में। इसके साथ अगर आपको खुश्क खाँसी है और सर्दी में जाने से साँस उखड़ रहा है, सर्दी में जो है वो बहुत ज़्यादा खाँसी होती है, अक्सर आपने देखा होगा कि रात को जब लेटते हैं तो खाँसी हो रही होती है और इस कदर खुश्क खाँसी होती है कि आपके चेस्ट में पेन भी होना शुरू हो जाती है। तो आप ब्रायोनिया यूज़ कर सकते हैं 30 की पोटेंसी में, 5-5 ड्रॉप्स आप इसको यूज़ करें और आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं 1 वीक तक। इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यानी कि आप ये तीनों ऐसी मेडिसिन हैं जो आप अपनी रूटीन में थोड़ी दिन रखें। इससे आपके चेस्ट इन्फेक्शन से रिलेटेड तमाम इश्यूज़ सॉल्व हो जाएँगे। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। डॉक्टर ज़ुबैर हेयर। अच्छा, सर्दियों में जहाँ बहुत सारे इश्यूज़ जो देखने को मिलते हैं, वहाँ एक बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है जो इशू, वो होता है साँस का उखड़ना। साँस लेने में दिक्कत होना, खाँसी का बहुत ज़्यादा आना, आपके चेस्ट का इन्फेक्शन हो जाना, ये तमाम इश्यूज़ जो हैं ये सर्दी के साथ बहुत होते हैं। अभी क्या टाइम हुआ है? अभी रात के 10 बजे हैं और इस टाइम पे अभी कुछ टाइम पहले एक पेशेंट की मुझे कॉल आई जिनको उनको अस्थमा नहीं था, लेकिन उनको अटैक इस तरह से होता है, रात 9-10 बजे से उनका सांस उखड़ना शुरू हो जाता है और सुबह सुबह बहुत सांस उखड़ रहा होता है। तो मैंने सोचा आपके साथ 2-3 मेडिसिन वो शेयर कर दी जाएं जो कि सर्दी के मौसम में आपके लिए फ़ायदा मंद होगी।